छींकते समय आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? नमस्ते दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि जब छींक आती है तो हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? यह सवाल बहुत दिलचस्प है और आज हम इसका जवाब ढूंढने वाले हैं। जब छींक आती है तो यह हमारी बॉडी का एक स्वाभाविक रिफ्लेक्स होता है। हमारी आंखों के पास जो मसल्स होती हैं, वे खुद ब खुद काम करना शुरू कर देती हैं। दरअसल, यह एक सुरक्षा प्रणाली है। हमारे शरीर में कुछ खास मांसपेशियां हैं जो हमारी आंखों को बचाने के लिए काम करती हैं। जब भी हमें लगता है कि हमारी आंखों को किसी बाहरी चीज से नुकसान हो सकता है, तो ये मांसपेशियां आंखों को बंद कर देती हैं। छींक के दौरान हमारी नाक से हवा इतनी तेज निकलती है कि वह आसपास की हवा और धूल को भी अपनी ओर खींच लेती है। और हमारी आंखें, जो कि बहुत संवेदनशील होती हैं, उनमें किसी भी तरह का कण या धूल जाना ठीक नहीं होता। तो बॉडी इस रिस्क को कम करने के लिए आंखों को बंद कर देती है। यह एक पूरी तरह से ऑटोमेटिक और नेचुरल प्रक्रिया है। तो अगली बार जब छींक आ जाए, समझ जाइए कि यह आपकी बॉडी का एक स्मार्ट तरीका है अपनी आंखों की सुरक्षा करने का। बस ध्यान रखना, आंखों को बचाने के लिए छींक आना जरूरी है। यह था आज का मजेदार और जानकारीपूर्ण फैक्ट। ऐसे और भी मजेदार फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।